अरे यार टिंचू भाई यार बहुत तबीयत खराब चल रही है यार। क्यों, क्या हो गया? यार खांसी उठ रही है, खांसी के साथ साथ खकार भी आ रही है यार, बड़ी गंदी। अरे तो हमें बताओ यार। क्यों, तुम क्या खाओगे क्या? अबे मैं कह रहा हूँ दवाई ववाई बताने की बात कर रहा हूँ मैं। तो ऐसे कहो, हमें लगा कि तुम कहीं चीनी डाल के खाओगे क्या? ए साले गंदे। अरे देख मुझे।